एक और बड़ी खबर मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं कि अब विधायकों और मंत्री साहब की, विधायक जी की भी या मंत्री हैं तो मंत्री साहब को भी जो है अब उनका भी बल्ले बल्ले हो चुका है। मैं क्यों कह रहा हूं बल्ले बल्ले हो चुका है, ये भी आपको खबर में बताने के लिए जा रहा हूं, तो आप लोग वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें और लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, वीडियो को शेयर अधिक से अधिक कीजिए, अधिक से अधिक लोगों तक जानकारी पहुंचेगी। तो मैं आपको बता, विधायक और एमएलए की जो मैंने कहा बल्ले बल्ले हो रहा है, तो वो क्यों हो रहा है? वो इसलिए हो रहा है कि अब विधायक और मंत्री को दो दो आवास मिलेंगे। पहले विधायक और मंत्री को, अभी तक विधायक और मंत्री को सिर्फ और सिर्फ एक एक आवास मिलते थे, लेकिन अब जो है उनको दो दो आवास दिया जा रहा है। एक आवास तो पटना में मिल रहा है, दूसरा आवास उनका जो कार्य क्षेत्र है उस कार्य क्षेत्र में उनके लिए व्यवस्था कराया जा रहा है, और वह भी जो है एक देय राशि के रूप में उसको मिलेगा। तो इस तरह से बिहार में मंत्रियों और विधायकों को जो है अब मिल सकेंगे दो दो सरकारी आवास। कैबिनेट द्वारा प्रस्ताव को भी मंजूरी मिल चुकी है। विभाग द्वारा मंत्रियों के लिए आवंटित आवास के अलावा उनके क्षेत्र के लिए आवंटित आवास भी दिया जा सकेगा, और यह आवास जो मिलेगा वह एक तय राशि देकर आवास विधायक जी को या फिर मंत्री जी को मिल सकेंगे। तो आप समझ सकते हैं कि अब विधायक और मंत्री को दो दो आवास मिल रहे हैं। एक आवास तो उनको पटना में मिलता ही है, जो मिल रहा था, अभी भी मिल रहा है, लेकिन अब जो है विभाग ने इसकी, कैबिनेट ने इसकी मंजूरी दे दी है और विधायक और मंत्री को दो दो आवास जो है वो देने का प्रस्ताव पास भी हो चुका है। एक आवास पटना और दूसरा आवास आपका कार्य क्षेत्र जहां है, जहां से आप विधायक हैं, वहां एक आवास आपको उपलब्ध कराया जाएगा एक देय राशि के आधार पे। तो इस तरह से जो है देखिए कि विधायकों और मंत्रियों की जो है वो बल्ले बल्ले हो रहा है। और उधर जो मैंने आपको बताया इस वीडियो के बारे में, शुरुआत में ही मैंने आपको बताया कि जिस प्रकार से विधायक जी को और मंत्री जी को आवास मिल रहा है, सरकार का ये कहना है, बिहार कैबिनेट का ये कहना है कि एक आवास तो पटना में रहने के लिए मिल ही रहा है, दूसरा आवास जो मिलेगा वो आपकी जनता की सेवा के लिए एक अलग से और आवास दिया जाएगा। तो ये बड़ी खबर आप लोगों के लिए है। तो फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही। आप लोगों को हमारा ये वीडियो कैसा लगा, आप लोग कमेंट करके अपनी राय जरूर रखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारे फेसबुक पेज को देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कर लीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट के माध्यम से अपनी अपनी राय रखिए, और नंबर 1 भारत के साथ इसी तरह आप लोग बने रहिए। आप लोगों का प्यार दुलार पा करके जो है बहुत मजबूती मिलती है। तो फिलहाल धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।